तुम्हारे डॉक्टर यंत्र को सोने का बहुत प्रॉब्लम है। नहीं, नींद आती नहीं, वो नहीं, नींद आती है तो जाती नहीं है। दिन का मैं 15-15 घंटे सोता हूँ, क्योंकि ऐसे दुनिया में कोई अलार्म क्लॉक नहीं है जो मुझे उठा सकता है। इसलिए मैंने लाया है दुनिया का सबसे फ्यूचरिस्टिक अलार्म क्लॉक। इससे आदमी उठता नहीं है, उठ जाता है। रुको, इस पे 1 मिनट का अलार्म सेट करता हूँ। सोएगा मेरे साथ? रो मत, सो जा। गुड नाइट। एल्विश भाई, ऐसे और खतरनाक टेक प्रोडक्ट्स देखने के लिए सब्सक्राइब।